अरे चलो ये लड़की दिन नहीं दिख रहा, चलो मैं इसका बैग चुरा लेता हूँ। अरे बाप रे, ये मेरा बैग किसने चोरी किया? रुको रुको रुको, अरे भैया मेरा बैग आपने क्यों चुराया? अरे बहन मैंने नहीं चुराया, मुझ पे भरोसा रखो, मैं चोर नहीं हूँ बहन। लेकिन बैग तो मेरे पास ही था, कौन चुराया? ये देख लो बहन, मेरे पास कोई बैग नहीं है, देखो चारों तरफ से देख लो बहन। अरे अंकल ये क्या हो रहा है यहाँ पर? अरे बेटी इसको समझाओ, मैंने इसका बैग नहीं चुराया, फिर भी मुझे कह रहा है कि आपने ही चुराया मेरा बैग। अरे अंकल आपने ही तो बैग चोरी किया, मैंने आपको अपने आंखों से देखा। नहीं बेटी नहीं, मैंने चोरी नहीं, मैं कोई चोर नहीं है, आप लोग मुझ पर बेकार शक कर रहे हो। अरे बहन मैं आप लोगों को समझाने के लिए ऐसा किया हूँ, क्योंकि लोग ऐसे ही छोड़ देते पैसे चुरा करके लेके चला जाते। चलो इस बहन की मदद के लिए वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और आगे से ऐसा गलती मत करना।